पुरानी से पुरानी खांसी हो, पुराने से पुराना दमा हो, ब्रोंकाइटिस हो, या हर साल जैसे जैसे मौसम चेंज होता है साल में एक बार निमोनिया आपको होना ही होना होता है, तो ऐसे में कौन सी रेमेडी आपके लिए इफेक्टिव रहने वाली है? तो जो बताने जा रहा हूं उसके रेशियो को नोट कर लीजिए। आपने क्या करना है, 30 से 40 बूंदे लेनी है लहसुन के रस की और इसी के अंदर मिलाना है 3 से 4 चम्मच शहद। शहद देसी हो तो वो ज्यादा अच्छा रहेगा। अब क्या करना है, आपने इसको मिलाकर 3 इक्वल क्वांटिटी में आपको डिवाइड कर लेना है और सुबह दोपहर शाम खाना खाने के लगभग 15 मिनट बाद आपने हल्के गुनगुने पानी के साथ इसका सेवन करना है। 15 दिन भी अगर आप इसका सेवन करते हैं तो इसका रिजल्ट 110% आप देख सकते हैं।